सऊदिया में गद्दारी के जुर्म में दो फौजियों को सजा मौत हो गई 2017 में गिरफ्तार किए गए फौजियों पर कौमी मफाद के तहफ में नाकामी का इल्जाम सऊदी अरब में गद्दारी के जुर्म में दो फौजियों को फांसी दे दी गई सरकारी खबर रसा इदारे सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक सऊदी अरब की वजारती दिफा ने दो फौजी अहलकारों को फांसी दे दी है इन पर गद्दारी का इल्जाम था दोनों मुलजमान की शनाख्त पायलट माजिद बिन मुसाव और चीफ सर्जन यूसफ बिन रेदा हसन के नाम से हुई है बताया गया है कि इन फौजियों को दो हजार सत्रह में गिरफ्तार किया गया था मजिद बिन मुसाबाद पर फौजी गद्दारी और कौम के मफाद और फौजी इज़्ज़त के तहफुज में नाकामी का इल्ज़ाम किया गया था इस पे ऐसी मालूम हुआ कि दोनों फौजियों को अदालत में भेजा गया और तमाम अदालती और कानूनी जब्तों पर अमल किया गया अदालती कार्रवाई के, के दौरान दोनों की जानब ऐसी मुजरिम का एतराफ़ करने के बाद उनके खिलाफ दो अहकाम जारी किए गए जो ये साबित करते थे की इन पर जो इल्जाम आएद किए गए वो उनके मुजरिम थे जिसके बायस उन्हें मौत की सजा सुनाई गई दोनों मुल्जमान को जमारात को ताइब के इलाके में फांसी दी गयी